बापू किसान है, सब पे अलग छोरी अपनी पहचान है। शहर वाले देखे होगे छोरे तूने सारे, हम गाँव वाले छोरे दी खुद दी पहचान है। खेतों में जाके देख हरियाली मेरे गाँव की, तो भाएगी ना हवा तुझे कहीं और बाहर की। शहर से अच्छी मेरे गाँव दी गली है, मेरे गाँव दी गली विच बसते बजरंग बली है, बजरंग बली है। शहर वाले कहते गाँव में रखा ही क्या है, यहाँ ताजी हवा ठंडा पानी पेड़ों की छाव है। शहर से बढ़िया हमारा छोटा सा गाँव, यहाँ बड़ों को सम्मान और छोटों को प्यार है ना। गाँव कम ना शहर बेकार, दोनों का है अलग संसार। जहाँ मिले अपनापन वहीं पे तू बसता चल।